Hello everyone, welcome back to English Only Zone. Today we'll study a chapter of class 7th Magnolia English Reader Book, and the name of the chapter is The Swat Village. It's written by Malala Yousafzai. Let's study about the author of this chapter. Malala Yousafzai is a Pakistani girl who has committed herself to the cause of female education. So Malala Yousafzai is a Pakistani girl. She is from Pakistan and she has committed herself. It means she has dedicated her life to the cause of female education. She has dedicated her life for the female education. She was shot by a Taliban gunman for writing continuously against the Taliban occupation of the Swat Valley in Pakistan. So she was shot by a Taliban gunman for writing, as she was writing continuously against the Taliban's occupation, so the gunman shot her. Her fearless work earned her the Nobel Peace Prize in 2014, making her the youngest Nobel laureate. So her fearless work, that she was living in Pakistan and she was writing against Taliban, for her this fearless work, she won the Nobel Peace Prize in 2014. Which made her the youngest Nobel laureate. She was recently appointed as the messenger of peace by the United Nations and declared an honorary citizen of Canada. So this was all about Malala Yousafzai. Now let's come to the chapter. I will read the paragraph and then we will discuss the difficult words if we have in the paragraph, and then I will explain you the chapter. We always went to the village for the holidays. We would dress in our finest clothes and pile into the flying coach, a minibus with brightly painted panels and jangling chains, and drive north to Barkana, our family village in Shangla. So, the difficult words in this paragraph are pile. Pile means to get into a vehicle. I have not written the word meaning separately. Take a pencil in your hand. I'm speaking the meaning of the word. The second line, the fourth word is pile, and its meaning is to get into a vehicle. Kisi vehicle ke andar pahunchna, kisi vehicle ke andar jana. Next is jangling. Jangling is in the third line, fourth word, third line. Jangling. Jangling means ringing, making metallic sound. जब चेन्स हिलती हैं तो मेटालिक वाली साउंड आती है, उसको हम जैंगलिंग बोलते हैं. सो दीज टू वर डिफिकल्ट वर्ड्स इन दिस पैराग्राफ. लेट्स अंडरस्टैंड द मीनिंग. वी ऑलवेज वेंट टू द विलेज फॉर हॉलीडेज. नाउ हियर मलाला यूसुफ़ज़ई इज सेइंग दैट दे ऑलवेज, इट मीन्स शी एंड हर फैमिली, दे ऑलवेज वेंट टू द विलेज फॉर द हॉलीडेज. वी वुड ड्रेस इन आवर फाइनेस्ट क्लोथ्स, एंड ऑब्वियसली वेन दे आर गोइंग फॉर हॉलीडेज दे वुड dress themselves in their finest, in their best clothes, and they would get into the flying coach. And what was the flying coach? Flying coach was a minibus, a small bus with brightly painted panels and jangling chains. And the bus was brightly painted and it had jangling chains. The chains were making sound. As the bus was moving, the chains were also making sound. And drive north to Barkana. This flying coach, the minibus or the small bus, was driving towards north to Barkana. And what is Barkana? Their family village. Barkana is the name of the village of Malala, and it is in Shangla. Understood the first paragraph? Now the second paragraph says, the night before we hardly slept because we were so excited. The journey usually took about 5 hours, as long as the road had not been washed away by rains or landslides. And the flying coach left early in the morning. We struggled to Mingora bus station, our bags laden with gifts for our family. Embroidered shawls and boxes of rose and pistachios, sweets, as well as medicine. They could not get in the village. Most of the baggage was tied on the top of the bus in a towering pile. When we crammed in fighting over the window seats, even though the panes were so encrusted with dirt, it was hard to see out of them. The sights of
swath buses are painted with scenes of bright pink and yellow flowers, neon orange tigers and snowy mountains. So, the difficult words of this paragraph are, in the fourth line, last third word, laden. Fourth line, last third word, laden. Laden means carrying something. Laden means carrying something. Now the next word is last fourth line, first word. Last fourth line, first word, it is crammed. And the meaning of crammed is full. Next, we have another word in last third line, encrusted. Encrusted means covered. Covered with a thick layer. Covered with a thick layer. Encrusted means covered with a thick layer. Okay, so these were the difficult words of this paragraph. Now let's understand the meaning of this paragraph. The night before, we hardly slept because we were so excited. It's obvious whenever we have to go somewhere for our holiday, we are unable to get a proper sleep a night before. The journey usually took about 5 hours, as long as the road had not been washed away by rains or landslides. So they took about 5 hours to reach their village. If the landslides are not there and if the roads are not washed away by rains. अगर बारिश नहीं है और लैंडस्लाइड्स नहीं होते हैं तो वो करीब 5 घंटे में अपनी विलेज पहुंच जाया करते थे. एंड द फ्लाइंग कोच लेफ्ट अर्ली इन द मॉर्निंग. और जो उनका फ्लाइंग कोच था वो सुबह सुबह मॉर्निंग में निकला था. वी स्ट्रगल टू मिंगोरा बस स्टेशन, आर बैग्स लेडन विद गिफ्ट्स फॉर आवर फैमिली, एम्ब्रॉयडर्ड शॉल्स एंड बॉक्सेस ऑफ रोज एंड पिस्टाचियो स्वीट्स एज वेल एज मेडिसिन दे कुड नॉट गेट इन द विलेज. So they struggled to Mingora bus station. They boarded the bus from Mingora bus station. The name of bus station was Mingora. जहाँ से वो बस में चढ़े थे उस बस स्टेशन का बस स्टॉप का नेम था Mingora. तो उनके बैग्स भरे हुए थे गिफ्ट से उनके फैमिली मेम्बर्स के लिए. और गिफ्ट्स में क्या क्या चीज़ें थी? एम्ब्रॉयडर्ड शॉल्स, बॉक्सेस ऑफ रोज एंड पिस्टाचियो स्वीट्स एंड ऑल्सो मेडिसिन्स. वो अपने विलेज के लोगों के लिए, अपने फैमिली मेम्बर्स के लिए मेडिसिंस भी लेकर जा रहे थे जो मेडिसिंस उनके विलेजेस में नहीं मिल पाती थी. मोस्ट ऑफ द बैगेज वॉज टाइड टू द टॉप ऑफ द बस इन अ टावरिंग पाइल. और ज़्यादातर बैगेज, बैगेज मीन्स जो लगेज था, बैग्स थे, वो बस के ऊपर जो बस की जो टॉप होती है उस पर पाइल बनाकर रखे गए थे. देन वी क्रैम्ड इन फाइटिंग ओवर द विंडो सीट्स. और वो पूरी तरीके से फुली वो फाइट कर रहे थे विंडो सीट्स पर बैठने के लिए. इवन दो द पेंट्स वर सो एनक्रस्टेड विद डर्ट. भले ही पेंट्स, जो विंडो पेंट्स थे, जो विंडोज थी बस की, वो डस्ट से बुरी तरीके से भरी हुई थी, कवर्ड थी डर्ट से, कि वो उसके बाहर हार्डली ही देख पा रहे थे, लेकिन फिर भी उनको विंडो सीट पर बैठने के लिए लड़ाई करनी थी. The signs of Swat buses are painted with scenes of bright pink and yellow flowers. And you can see this picture in your book also. The sides of Swat buses are painted with the scenes of bright pink. You can see the bus is, it's given on page number 79. The bus is painted with bright pink and neon orange color tigers are made on the side of the bus. The snowy mountains are also given here. So this was how the buses were painted in their Swat village. Understood this paragraph? On the road we passed dusty-faced children bent double with huge bundle of grass on their backs and men leading flocks of shaggy goats that wandered hither and thither. As we drove on, the landscape changed to smell fresh smelling deep lush green paddy fields and orchards of apricot and fig trees. Occasionally we passed small marble works over streams which ran milky white with the discharge of chemicals from factories nearby. This made my father cross. They are polluting our beautiful valley, he always said. Let's find the difficult words in this paragraph. The first difficult word is in second line. It is shaggy.
SHAGGY, second line, last word, and the meaning of shaggy is thick, untidy. Thick, untidy. It means thick, untidy goats that wandered. Wandered means roamed. Ghumna. Hither and thither means here and there. Okay, now let's understand what this paragraph says. On the road we passed dusty faced children. जब ये road पे जा रहे थे, they were going in the bus, they passed dusty faced children. उन्होंने देखा कुछ बच्चे, बच्चों के faces dust में थे. They were bent double with huge bundles of grass on their backs. और उनके back पर बहुत बहुत बड़े bundle रखे हुए थे grasses के. And they were bent double. और वो झुके हुए थे क्योंकि उनके back पर bundle रखा हुआ था grass का. इस वजह से वो आगे की तरफ झुके हुए थे और ऐसा लग रहा था कि वो डबल बेंट हो रहे हैं. एंड देवर मैन ऑल्सो देवर लीडिंग फ्रॉक्स ऑफ शैगी गोट्स, डर्टी एंड टाइडी गोट्स दैट वॉन्टर्ड हिधर एंड थिधर. जो गोट्स इधर उधर घूम रही थी उनको वो लीड कर रहे थे. कुछ लोग उनको ऐसे मिले. एज वी ड्रोव ऑन द लैंडस्केप चेंज टू स्मेश फ्रेश स्मेलिंग डीप लश ग्रीन पैडी फील्ड्स एंड ऑर्चर्ड्स ऑफ एप्रिकॉट एंड फिग ट्रीज. और जब ये और आगे बढ़े तो इनको ग्रीन पैडी फील्ड्स, पैडी राइस, ग्रीन पैडी फील्ड्स इनको नज़र आई, ऑर्चर्ड्स नज़र आए. ऑर्चर्ड्स किसके? एप्रिकॉट और फिग के. ओकेशनली वी पास्ड स्मॉल मार्बल वर्क्स ओवर स्ट्रीम्स विच रन मिल्की वाइट. और इनको कहीं कहीं थोड़ी थोड़ी मिल्की वाइट कलर की स्ट्रीम नज़र आती थी. स्ट्रीम मीन्स अ स्मॉल रिवर. मिल्की वाइट कलर की क्यों? बिकॉज ऑफ द डिस्चार्ज ऑफ केमिकल्स फ्रॉम फैक्ट्रीज नियर बाय. क्योंकि पास में जो फैक्ट्रीज थी उनमें से केमिकल्स निकल रहे थे. फैक्ट्रीज में से जो वेस्ट होती है वो केमिकल की फॉर्म में वाटर बॉडीज में आ रही थी. और इसकी वजह से इनके फादर क्रॉस करते थे, मीन्स जोर से बोलते थे, दे आर पॉल्यूटिंग आर ब्यूटिफुल वैली. कि ये लोग, ये फैक्ट्री वाले हमारी ब्यूटिफुल सी वैली को पॉल्यूट कर रहे हैं. नाउ द नेक्स्ट पैराग्राफ इज द बस स्ट्रेन्ड एंड लेबर्ड, द ड्राइवर कर्सिंग एज ट्रक्स ओवरटुक अस ऑन ब्लाइंड बेंड्स विद स्टीप ड्रॉप्स. फाइनली वी मेड इट अप ऑन टू स्काई टर्न, द गेट वे टू शंगला टॉप, अ माउंटेन पास विच फील्स एज इफ इट इज़ ऑन टॉप ऑफ द वर्ल्ड. अप देयर वी वर हायर देन द रॉकी पीक्स ऑल अराउंड अस. इन द फार डिस्टेंस वी कुड सी द स्नोज ऑफ मलम जब्बा आर स्काई रिसोर्ट. So the difficult words of this paragraph, strained and labored. Strained and labored means बहुत ज़्यादा काम करके थक जाना. तो जब बस बहुत ज़्यादा चलती थी वो थक जाती थी, तब ड्राइवर कर्स करते थे. As truck overtook us on blind bends with steep drops. और जब ट्रक्स इनकी बस को ओवरटेक करते थे तो ड्राइवर को भी गुस्सा आ जाता था. वो उन ट्रक के ड्राइवर्स को कर्स किया करता था. फाइनली वी मेड इट अप ऑन टू स्काई टर्न. और फिर ये ऊपर पहुँच गए माउंटेन्स पर जहाँ से रास्ता जा रहा था शंगला टॉप के लिए. एंड वॉट इज शंगला टॉप? अ माउंटेन पास विच फील्स एज इफ इट इज़ ऑन टॉप ऑफ द वर्ल्ड. और वो माउंटेन पास इतना ऊपर था कि ऐसा लगता था कि वो वर्ल्ड के सबसे टॉप पर है. अब देखो, वी वर हायर देन द रॉकी पीक्स ऑल अराउंड अस. और वहाँ पर पहुँच कर उनको ऐसा लगा कि उनके चारों तरफ जितने भी रॉकी पीक्स हैं, पीक्स मीन्स जो माउंटेन की जो पीक्स होती हैं, उनसे भी वो ऊपर पहुँच गए हैं. इन द फार डिस्टेंस वी कुड सी द स्नोज ऑफ मलम जब्बा आ स्काई रिजॉर्ट. इनको अपने रिजॉर्ट की भी रिजॉर्ट पर भी स्नो नज़र आई. By the roadside were fresh springs and waterfalls, and when we stopped for a break and to drink some tea, the air was clean and fragrant with cedar and pine. Shangla is all mountain and just a small sky. After this, the road winds back down for a while, then follows the Gurwan River and peters out into a rocky track. The only way to cross the river is by rope bridges or on a pulley system by which people swing themselves across in a metal box. Foreigners call them suicide bridges, but we loved them. So, the difficult words in this paragraph,
As such, there is no difficult word. Let's understand the meaning of this paragraph. By the roadside were fresh springs and waterfalls. और रोड के साइड में, रोड के किनारे में फ्रेश स्प्रिंग्स थी, वाटरफॉल्स थे. स्प्रिंग्स भी वाटर का होता है. एंड व्हेन वी स्टॉप्ड फॉर अ ब्रेक एंड टू ड्रिंक सम टी, जब वो ब्रेक के लिए किसी चाय वगैरह के लिए रुकते थे, द एयर वॉज क्लीन एंड फ्रेग्रेंट विद सिदार एंड पाइन. उनको सिदार और पाइन की ट्रीज की स्मेल आती थी एयर में, और एयर बहुत ही क्लीन थी और उसमें फ्रेग्रेंस थी, स्मेल थी किसकी, सिदार एंड पाइन ट्रीज की. शांगला इज़ ऑल माउंटेन एंड जस्ट अ स्मॉल स्काई. शांगला में चारों तरफ माउंटेन्स हैं और एक छोटा सा स्काई है ऊपर. आफ्टर दिस द रोड वाइंड्स बैक डाउन फॉर अ वाइल, और इसके बाद रोड पीछे मुड़ जाती है. देन फॉलोज द गुरबन रिवर एंड पीटर्स आउट इन टू अ रॉकी ट्रैक. और फिर उसके बाद वो गुरबन रिवर के साथ साथ रोड चलती है, एक तरफ गुरबन रिवर और दूसरी तरफ रोड चल रही है. एंड देन इट पीटर्स आउट इन टू अ रॉकी ट्रैक. ये जो रोड है, इट वैनिशेस, इट फेड्स इन टू अ रॉकी ट्रैक. ये जो रोड है, जो सही से रोड बनी हुई थी अभी तक, ये फिर फेड हो जाती है और इस रोड का एक रॉकी ट्रैक बन जाता है, पत्थरों वाला रास्ता बन जाता है. जो प्लेन रोड थी, स्ट्रेट रोड थी, अब उसमें पत्थर आ गए. द ओनली वे टू क्रॉस द रिवर इज़ बाय रोप ब्रिजेस और ऑन अ पुली सिस्टम. अब सिर्फ एक तरीका है उस रिवर को क्रॉस करने का, या तो रोप ब्रिजेस से या फिर पुली सिस्टम से. आपने देखा होगा पुलिस सिस्टम से भी हमारी जो रिवर्स होती है उनको क्रॉस किया जाता है. एक स्ट्रिंग बांधी जाती है, उस पर पुली होती है, और पुली से, पुली जब चलती है, व्हील चलता है, तो पर्सन एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाता है. बाय विच पीपल स्विंग देमसेल्व्स अक्रॉस इन अ मेटल बॉक्स. फॉरनर्स कॉल देम सुसाइड ब्रिजेस बट वी लव्ड देम. फॉरनर्स ने उनको सुसाइड ब्रिजेस का नेम दिया है, उन पुलिस सिस्टम्स को, मेटल बॉक्सेस को सुसाइड ब्रिजेस का नेम दिया, लेकिन ये लोग उन सब उन चीज़ों को पसंद करते थे बहुत. सो इट इज वन लॉन्ग वैली विथ लिटिल वैलीज कॉल दर्रार ऑफ टू द साइड्स लाइक द ब्रांचेस ऑफ अ ट्री. स्वात एक बड़ी सी वैली है और उसके आसपास छोटी छोटी वैलीज हैं जिनको हम दर्रे बोलते हैं. द विलेज लाइज अबाउट हाफ वे अलॉन्ग ऑन द ईस्ट. ये जो विलेज है ये ईस्टर्न साइड पर है. It is in the Kana Darre, which is enclosed by craggy mountain walls and so narrow there is not even room for a cricket ground. It is in the Kana Darre. ये जो स्वात वैली है, स्वात विलेज है, ये Kana Darre में है, which is enclosed by craggy mountain. Craggy means, what is the meaning of craggy? It means rough and uneven. And so narrow, there is not even room for a cricket ground. और ये इतनी ज़्यादा narrow है, इतनी ज़्यादा पतली road है कि उस पर cricket ground भी नहीं है, थोड़ी सी भी जगह नहीं है कि बच्चे cricket भी खेल सकें. We call our village Shahpur. ये अपनी village को Shahpur कहा करते थे, इनकी village का name Shahpur था. But really, there is a necklace of three villages along the bottom of the valley. अब वैली मीन्स घाटी. वैली क्या होती है? घाटी, जो दो पहाड़ों के बीच का जो एरिया होता है ना, उसको हम वैली बोलते हैं. तो इस वैली की थ्री विलेजेस इसका नेकलेस फॉर्म कर रही थी. फॉर एग्जांपल, जैसे ये वैलीज हैं और इस वैली पर थ्री विलेजेस हैं. यहाँ पर ये बीच वाला एरिया वैली हो गया, ठीक है, और यहाँ पर हमारी थ्री विलेजेस हैं. एक तो सबसे शाहपुर द बिगेस्ट, मान लो ये शाहपुर ये सबसे बड़ी है. बरकना, वेयर माई फादर ग्रीव अप, एंड करशद, विच इज़ वेयर माई मदर लिव्ड. ये हो गई शाहपुर, ये बरकना, एंड दिस इज करशद, वेयर हर मदर लिव्ड. एट ईदर एंड इज़ अ ह्यूज माउंटेन तोड़कर, और एक ईदर एंड पर, दोनों एंड पर ह्यूज माउंटेन्स हैं. तोड़कर ब्लैक माउंटेन टू द साउथ एंड स्पिन घर वाइट माउंटेन टू द नॉर्थ. तोरघर, जिसको हम ब्लैक माउंटेन कहते हैं, वो सदर्न साइड पर है, और स्पिन घर वाइट माउंटेन वो हमारा नॉर्दर्न साइड पर है. तो दिस इज नॉर्दर्न साइड, दिस इज सदर्न साइड. तो नॉर्दर्न साइड में कौन सा माउंटेन है? स्पिन घर, जिसको हम वाइट माउंटेन कहते हैं, और सदर्न साइड में ब्लैक माउंटेन है, जिसको वो तोरघर कहा करते थे. अंडरस्टूड दिस पैराग्राफ? लेट्स मूव अहेड. In the morning, the sun reflected off the top of Torghar. If we got up and looked left, we would see the golden peak of Spingar lightning
with the first rays of the sun like a lady wearing a jhumartika, a gold chain on her forehead. In the morning, the sun reflected off the top of Torghar. Torghar kahan par tha hamara? South ya north? Torghar was in the southern part. तो तोर घर पर जब सन रिफ्लेक्ट किया करता था मॉर्निंग में, ईस्टर्न साइड से सन निकलेगा, सन रिफ्लेक्ट करेगा तोर घर की तरफ, तो इनको अपने स्पिन घर की तरफ सन की रेज भी नज़र आती थी. और ऐसी लगता, उनको देखकर ऐसा लगता था जैसे कि एक लेडी ने झूमर टीका पहन रखा है अपने फोरहेड पर, जो मांग टीका होता है उस टाइप का एक टीका पहन रखा है अपने फोरहेड पर, जो साइड में पहनते हैं. आपने देखा होगा ना, पाकिस्तानी लेडीज साइड में बड़ा सा टीका पहनती हैं, उसको झूमर टीका बोलते हैं, गोल्ड चेन अपनी फोरहेड पर. डाउन ऑन द रिवर एट द कर्शक एंड वॉज अ शेड विद अ वुडन वाटर व्हील प्रोवाइडिंग पावर टू टर्न ह्यूज माइलस्टोन्स टू ग्रेंड वीट एंड मेज इनटू फ्लाम. नेक्स्ट टू दैट वॉज विद अ कन्फ्यूजन ऑफ वायर्स स्प्राउटिंग फ्रॉम इट. द विलेज रिसीव्ड नो इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम द गवर्नमेंट, सो मेनी विलेजर्स गॉट देयर पावर फ्रॉम दीज मेकशिफ्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स. डाउन ऑन द रिवर एट द कर्शत एंड, जो कर्शत रिवर के एंड पर जो रिवर जा रही थी, वहाँ पर एक शेड थी. शेड मीन्स छाव सी थी. विद अ वुडन वाटर व्हील, वाटर व्हील था प्रोवाइडिंग पावर टू टर्न ह्यूज माइलस्टोन्स. वाटर से इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है, दिस यू नो. तो एक वुडन वाटर व्हील था जिससे पावर बनाई जाती थी, इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती थी, और उससे वो वीट ग्रेंड करते थे, मेज को फ्लावर में कन्वर्ट किया करते थे. और बहुत सारे वायर्स थे उसके आगे, और विलेज को कोई भी इलेक्ट्रिसिटी नहीं मिलती थी गवर्नमेंट से. विलेज रिसीव्ड नो इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम गवर्नमेंट, तो इसलिए इन्हीं मेकशिफ्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट से लोग अपने लिए इलेक्ट्रिसिटी निकाल लिया करते थे. लोग इन्हीं में तार डालकर इलेक्ट्रिसिटी ले लिया करते थे. अंडरस्टूड दीज टू पैराग्राफ्स? सी, ये चैप्टर आपको थोड़ा सा बोरिंग लग रहा होगा, बट इट इज़ नॉट सो बोरिंग, क्योंकि ये हमारे नेचुरल एनवायरनमेंट के बारे में, पाकिस्तान के नेचुरल एनवायरनमेंट के बारे में है कि उसका कितना ब्यूटीफुल एनवायरनमेंट है. दिस गर्ल मलाला यूसुफजई, शी इज़ सच अ बोल्ड गर्ल. शी वॉज शॉट बाय अ गनमैन, अ तालिबान गनमैन, बट स्टिल शी कंटिन्यूड राइटिंग अबाउट तालिबान एंड इट्स ऑक्यूपेशन, वॉट ऑल दोज पीपल यूज टू डू इन पाकिस्तान. And because of her bravery, because of her boldness, because of her continuous work for the peace, for humanity, she received Nobel Peace Prize in 2014. Now, let's continue the chapter. Scattered up and down the hills, there were houses made of wattle and daub like my grandfather's, and these often collapsed when there were floods. There was no hospital. Only Shahpur had a clinic, and if anyone fell ill in other villages, they had to be carried there by their relatives on a wooden frame, jokingly called the Shangla ambulance. If it was anything serious, they would have to make the long bus journey to Mingora unless they were lucky enough to know someone with a car. Now, scattered up and down the hills, अब जो वहाँ पर जो घर थे, क्योंकि हिल्स पर थे, पहाड़ों पर घर अब एक लाइन में थोड़ी होते हैं, वो तो स्कैटर्ड होते हैं. एक घर इधर है तो दूसरा घर कहीं बहुत ज़्यादा आगे जाकर होगा. तो देवर हाउसेस मेड ऑफ वाटल एंड डॉग, तो हाउसेस बने हुए थे वाटल के. वाटल क्या होती है? जो ट्विग्स होती हैं, पेड़ की जो टहनियाँ होती हैं, जो टूटी हुई टहनियाँ होती हैं, ट्विग्स के और रॉड्स के उनके हाउसेस बने हुए थे. लाइक माई ग्रैंड फादर्स, और ऐसे ही घर इनके ग्रैंड फादर का भी था वहाँ पर विलेज में. And these often collapsed when there were floods. और ये घर तब टूट जाया करते थे जब वहाँ पर कोई फ्लड आया करती थी. There was no hospital. उस एरिया में कोई भी हॉस्पिटल नहीं था. Only Shahpur had a clinic. सिर्फ शाहपुर में ही क्लिनिक था, क्योंकि शाहपुर एक बड़ी विलेज थी, हमने अभी पीछे पढ़ा था. तो उस विलेज में एक क्लिनिक था. And if anyone fell ill in other villages, अगर बरकना या फिर दूसरी विलेज कौन सी थी हमारी? कर्शत. बरकना या कर्शत में अगर कोई पर्सन इल होता था, बीमार पड़ जाता था, तो उसके जो रिलेटिव्स थे वो उसको शंगला एम्बुलेंस, वो एक वुडन फ्रेम में लेकर जाया करते थे उसको शाहपुर विलेज में, जिसको वो मजाक में शंगला एम्बुलेंस कहा करते थे. इफ़ इट वॉज एनीथिंग सीरियस, दे वुड हैव टू मेक द लॉन्ग बस जर्नी टू मिंगोरा. और अगर कुछ ज़्यादा ही सीरियस परेशानी हो जाया करती थी, तो उनको एक बहुत ही लंबी सी बस जर्नी, जो 5 आवर्स जर्नी थी मिंगोला बस स्टेशन से, वो जर्नी इनको करनी होती थी मिंगोला के लिए, अनलेस दे वर लकी इनफ टू नो समवन विद अ कार.
अगर उनको कोई कार वाला नहीं मिलता है तो फिर उनको बस में ही ट्रैवल करना पड़ता था. As the day went on and the sun climbed higher in the sky, more and more of the white mountain would be bathed in golden sun. Then as evening came, it fell in shadow as the sun moved up the black mountain. You could see the white mountain from everywhere. And my father told me that when he was small, he used to think that this small valley was the entire world. It was a symbol of peace for our land, a white flag at the end of our valley. So as the day went on, जब दिन continue हुआ करता था and the sun climbed higher in the sky, और sun ऊपर sky में आ जाया करता था, more and more of the white mountain, जितने भी वहाँ पर white mountains थे, snow white जो mountains थे, उस पर sun की golden sunshine आने लगती थी, और ऐसा लगता था कि वो sun की golden sunshine में बात करने लगे हैं. Then as evening came, it fell in shadow. और जब evening होती थी तो उन्हीं white mountains पर shadow आ जाया करती थी. As the sun moved up the black mountain, जैसे जैसे sun black mountain की तरफ move करता था. You could see the white mountain from everywhere. आपको white mountain हर जगह से नज़र आ सकते हैं शंगला में. As my father told me that when he was small, और इसके father ने मलाला यूसुफ़ज़ई के father ने इनको बताया था कि जब वो छोटे थे, he used to think that this small valley was the entire world. उनको ऐसा लगता था कि ये छोटी सी valley ही पूरी दुनिया है, इसके अलावा और कुछ है ही नहीं. It was a symbol of peace for our land. इस land में, इस valley में इतना peace था, इतनी शांति थी कि ये जो शंगला वैली, शंगला डिस्ट्रिक्ट थी और जो इनकी विलेज थी शाहपुर विलेज, वो पीस का सिंबल थी पूरे लैंड के लिए, पूरे पाकिस्तान के लिए. अ वाइट फ्लैग एट द एंड ऑफ आर वैली, इट वॉज लाइक अ वाइट फ्लैग. वाइट फ्लैग किसके लिए होता है? पीस के लिए होता है. इनकी वैली के एंड पर एक वाइट फ्लैग की तरह था. आई होप यू हैव अंडरस्टूड द चैप्टर. If you have any doubts, you can ask me by writing in the comment section. And if you have not understood some more things, then you should watch the video again so that your doubts can be removed. And if you have liked the explanation of the chapter, don't forget to hit the like button and subscribe to the channel. Thank you for watching. Take care.